विचार कर रहा है कि मेरे समान कोई बलवान नहीं है। अपने आप को खुद सोच रहा है कि मेरे समान कोई बलवान है ही नहीं। इधर भगवान कन्हैया और रुक्मिणी आपस में वार्तालाप कर रहे। देख लो इस भीम को कितना घमंड है अपने आप में कि मेरे समान कोई और है ही ना। आज भीम आगे को बढ़ता हुआ जा रहा है। भैया शांत चुप है जाओ। तो क्या हुआ? अरे ये भैया चल नजरी घुमाई कहने लगा दोनों से। अरे जाए लोग कोई नारी सजाई ये यक्ष दोनों से कहने लगा अपने साथियों से, एक काम करो तुम दोनों जाओ और इसे लौटा। तो दोनों कहने लगे भैया अगर हमारी कहीं से ये नहीं लौटो फिर जवाब दियो जैसे लौटा सको तैसे लौटा। चलती आज चले हैं दोनों सामने पहुंच जाते हैं और कहने लगे हैं, हे पुरुष, हे मानव, तू इधर किधर जा रहा है बढ़ता हुआ? यहाँ कोई जरूरत नहीं है तुम जैसों की आने की। तुम लौट जाओ तत्काल
और भग जाओ जाने बचाई रे बस के नोई करो हमारो अरे लौटा और इधर ओ प्रदीप पहुंचो आई के मानो बढ़ाई के लो हमारो और लला में फिला में जटी और तू पाए के पूरा है बारो मंदिर खूब ही सजो तो दुनिया सामा दोनों तारा सिंह जी आए दोनों तारा